देखते हैं तो क्या हो रहा है। लाइन लगा दिए हैं, देख रहे हैं, चालू करते हैं तो क्या बोल रहा है। चालू हुआ, देखो चालू हुआ तो मेरा पिक्चर नहीं दिखाई दे रहा है। पिक्चर नहीं दिखाई दे रहा है मेरा। ये मॉडल नंबर टी नो पिक्चर आवाज़ आ रही है। ऐसे देखता हूँ कैसे ठीक। हम इसका मॉडल नंबर जानेंगे क्या है, देख लेते हैं सर। मॉडल नंबर मैंने इसको ओपन किया तो देखते हैं क्या दिखाई दे रहा। तो मैंने इस बोर्ड में करंट लगा दिया, जो मेरी लाइट जली गई। अब देख रहे हैं इसको ऑन कर। देखो मेरी लाइट जल के, देखो मेरी लाइट जली। तो मैंने देखा इसमें मेरा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। तो मैंने इस मीटर को यूज किया। तो जो इस पर हमको सेट करना है, कोई बोर्ड इस पर सेट करना है 1 वोल्ट। और देखते हैं इसका हमको इस पर 12 वोल्ट आ रहा है। देखो इस पर मेरा 12 वोल्ट आ रहा है 12 वोल्ट। मैं इसको बैक लाइट चेक करूँगा पहले। मैं देखता हूँ कि इस सेक्शन पे करंट मेरा जा रहा है कि नहीं। देखो 12 वोल्ट जा रहा है। तो मैंने इसका बैक लाइट चेक किया, बैक लाइट मेरी बन रही है 49 वोल्ट। तो मेरा इसकी अंदर का ड्राइवर प्लग। आप भी सारे स्क्रू को इधर से स्क्रू और यहाँ पे स्क्रू सबको खोल लेना है। स्क्रू खोलकर मैं डिस्प्ले को ओपन करता हूँ। बहुत सावधानी से डिस्प्ले को हमको निकालना है। देखो मैं किस तरह से निकालता हूँ। ठीक, ये प्लग हमको निकालना है। देखो भाई मैंने डिस्प्ले को निकाल दिया हूँ। आराम से निकालना, सावधानी से। इसमें सारे लॉक हैं, इसको धीरे धीरे लॉक को हमको यहाँ से निकाल के और इसको हमको निकालना है। चलो दोस्तों मैंने इसको हम निकालता हूँ। इसको निकालता हूँ, मैंने डिस्प्ले की और निकाल दिया। तो मैंने देखी एलईडी को, हमको सारे एलईडी को चेक करना है। मैंने एलईडी को चेक करेंगे। अब एलईडी को हम चेक करेंगे, इस पर प्लस इस पर माइनस। ठीक, इस पर प्लस माइनस करते हुए एलईडी को हम चेक करेंगे। इन सारे एलईडी को चेक किया, ये सब चेक किया तो हमको ये वाला एलईडी खराब निकला हुआ है। ये वाला एलईडी हमको खराब दिखाई दे रहा है। तो मैंने इस एलईडी को मैंने चेक किया, इस पर से देखो मेरा थोड़ा सा ग्लू करेगी, कुछ जल रही है, कैमरे में नज़र नहीं आएगी। तो मैं इस एलईडी को इस पर शॉर्ट करके देखूंगा क्या हो रहा है। हम देखो पावर लगा दिए, देख रहा हूँ एलईडी जल रही कि नहीं मेरी। देखो मेरा एलईडी जल गई। एक एलईडी मेरी ख़राब हुई थी, इसीलिए पूरा एलईडी जल नहीं पा रही थी हमारी। एक एलईडी को शॉर्ट किया तो पूरा एलईडी जल गई। चेक करूँगा। देखो दोस्तों मेरा लाइट आ गई। अब इसको ऑन करके देख रहा हूँ कि मेरा चालू हो रहा है नहीं। देखो यहाँ से ऑन किया, देखो मेरा पिक्चर दिखा रहा है कि नहीं, देखते हैं दोस्तों। देखो मेरा पिक्चर आ गई। देखो दोस्तों मेरा ये भी हो गया।